भोपाल के दवा बाजार में ड्रग विभाग की टीम पहुंची हुई है। ड्रग विभाग के अधिकारी जांच पड़ताल में जुटे हुए हैं। दवाइयों की दुकानों पर लगातार सैंपलिंग की जा रही है। ड्रग विभाग को कई अमानक दवाइयां यहां पर मिली हैं। तो ये बड़ा अपडेट, ये बड़ी जानकारी आपको भोपाल से दे रहे हैं। जांच रिपोर्ट में खुलासे के बाद अब दवा बाजार में हड़कंप मचा हुआ है। इस वक्त हमारे सहयोगी विवेक राणा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। विवेक, क्या ताजा अपडेट? बिल्कुल, राजधानी भोपाल की बात करें तो आपको सीधे तस्वीर दिखा रहा हूँ। ये ड्रग्स विभाग के अधिकारी हैं जिन्होंने जो छापेमार कार्रवाई है शुरू कर दी है, क्योंकि जिस प्रकार से जांच रिपोर्ट में एक बड़ा खुलासा हुआ कि जो 2 कप सिरप हैं वो बच्चों के लिए हानिकारक हैं। और आप तस्वीर देखिए दीपेश, यही दवा बाजार में ड्रग्स विभाग के अधिकारी जो हैं वो दवा देख रहे हैं। उनसे पूछते हैं ये हाथ में जो इनके कप सिरप है वो क्या वही कप सिरप है जो बच्चों के लिए हानिकारक है? मैडम, यदि बात की जाए कप सिरप की तो यही वही हानिकारक सिरप है क्या? क्योंकि यही उसी कंपनी का है। ये उसी कंपनी का प्रोडक्ट है, रेसिपी फ्रेश, बट ये इसका जो बैच नंबर है ये वो नहीं है जो मानक स्तर का घोषित हुआ है। इसलिए जो दूसरा बैच नंबर हम लोग को यहाँ मिला है उसका भी नमूना संग्रहित करके हम लोग उसको जांच परीक्षण हेतु भेजेंगे और तब तक के लिए इसके स्टॉक को स्टॉप कर देंगे सेल के लिए फर्दर। यानी कह सकते हैं कि इसको नमूने को लोग इसकी जांच करोगे, कि प्रदेश में इस कंपनी के सभी प्रोडक्ट्स बैन कर दिए गए हैं, के लिए उनको परमिशन देंगे। फिर इस दुकानदार पर कार्रवाई होगी या नहीं? निर्देशित दिए जाएंगे। बिल्कुल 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 दीपेश, तस्वीर देखिए दीपेश कि कितना सारा जो स्टॉक है वो इस दुकान पर रखा हुआ है। ये मेडिकल शॉप है और इस पर पूरा जो सामान है कप सिरप का, आप देखिए ये वही कंपनी है जिसको सरकार द्वारा प्रतिबंधित कर दिया गया है, क्योंकि कल जांच रिपोर्ट आई है, गाइडलाइन भी जारी कर दी गई है कि ये जो 2 कप सिरप है जो बच्चों के लिए हानिकारक। हमारे साथ ड्रग्स विभाग के अधिकारी धर्मेश जी हैं, उनसे बात करते हैं। सर, ये जो सिरप है इसका नाम भी सेम है और कंपनी भी सेम है, और बात की जाए सप्लाई की तो गुजरात से होती है, तो क्या ये बच्चों के लिए हानिकारक हो सकता है? क्या इसको आप लोग अपने पास रखेंगे, इसकी जांच करेंगे? जो वर्तमान परिस्थिति है इनको लेके मुख्यमंत्री महोदय, पीएस महोदय के सख्त निर्देश हैं कि ऐसा कोई भी माल बाजार में मिलता है उसको सबसे पहले सीज कर दिया जाए, फ्रीज कर दिया जाए। तो ये माल पूरा सीज हो गया? जितना भी माल यहाँ पर इस कंपनी का अवेलेबल होगा, जो सब स्टैंड डिक्लेयर हो, सब माल हम फ्रीज करेंगे और इनका सैंपल लेंगे। यदि जांच आती है, रिपोर्ट आती है, तो जो भी वैधानिक कार्रवाई हो सकती है, यदि सब स्टैंडर्ड होगा तो वो की जाएगी। सर, आप बड़े अधिकारी हैं ड्रग्स विभाग की, यदि पूरे मध्य प्रदेश की बात करें तो ये जो 2 कप सिरप का नाम सामने आया है कल रिपोर्ट के बाद, ये कहाँ कहाँ पाए गए हैं और कितनी संख्या में मध्य प्रदेश में हो सकते हैं? अभी उसकी एकदम एग्जैक्ट संख्या एकदम से मिल पाएगी क्योंकि कल ही उसका हमारे पास डिक्लेरेशन आया है, लेकिन फिर भी सर जिले तो चिन्हित होंगे। जिले अभी चिन्हित किए जा रहे हैं। कुछ जिलों के नाम आए हैं, उसमें कार्रवाई जारी है। कौन कौन से जिले हैं सर, जानना चाहेंगे? अभी इंदौर से हमको C&F की पूरी इन्फॉर्मेशन मिली है, इंदौर से कहाँ कहाँ माल गया है जी। उसमें बैतूल का नाम आया और 1-2 जिलों के नाम और आए। जी। और सर, ये जो सिरप मिला है जो बिल्कुल सेम कंपनी का है और सेम नंबर तो सेम नहीं, सरकार ने पहले ही दिन आदेश जारी कर दिया था कि इस कंपनी का कोई भी प्रोडक्ट मध्य प्रदेश के किसी भी दवा दुकान पर नहीं मिलना चाहिए, उसे त्वरित स्तर पर ब्लॉक कर दिया जाए। लेकिन उसके बाद भी ये रखे हुए हैं, तो क्या ऐसे दुकानदारों पर कार्रवाई होगी? पूछिए जरा इनसे। लीगल जो भी कार्रवाई है वो की जाएगी। सर, यदि बात की जाए, ये बड़ा स्टॉक मिला है, यदि ये पाया जाता है बच्चों के लिए हानिकारक पाया जाता है, जानलेवा पाया जाता है, तो क्या दुकान पर कार्रवाई होगी क्या? ऑब्वियसली यदि उन्होंने जो नियम है उसका पालन नहीं करेगा तो दुकानदार पर भी कार्रवाई की जाएगी। इसके पास प्रॉपर खरीदी बिल होना चाहिए, विक्रय का पूरा रिकॉर्ड होना चाहिए, इसकी जितनी भी लीगल रिक्वायरमेंट है जो इनके स्तर की इनके पास होनी चाहिए। जी। बिल्कुल तस्वीर आप देखिए, तस्वीर दिखाइए वीरेंद्र जी, तस्वीर दिखाइए कि तमाम जो सिरप हैं उनको कहीं ना कहीं जब्त कर लिया गया है, सीज कर लिया गया है। ये मेरे हाथ पे जो सिरप है ये वही सिरप है जो जांच रिपोर्ट में बच्चों के लिए हानिकारक पाया गया। तस्वीर देखिए, जूम करके जरा नाम भी दिखाइए, इसका नाम दिखाइए, जूम करके लोगों को दिखाइए, दर्शक जो हमारे हैं उनको दिखाइए, नाम दिखाइए। ये देखिए ये किस प्रकार से ये जो सिरप है जो कल रात में जो रिपोर्ट आई है उस पर
साफ लिखा है कि बच्चों के लिए हानिकारक है, ये बच्चों की किडनी फेल कर सकता है, बच्चों को बीमार कर सकता है, बच्चों की जान ले सकता है। क्योंकि छिंदवाड़ा में जिस प्रकार से घटना हुई है और लगातार जो आंकड़े हैं वह बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसके चलते ड्रग्स विभाग ने करीब 9 ऐसे सिरप हैं जिनको लिया था, जिनकी जांच की गई थी, और 2 कंपनी ऐसी है गुजरात की जो कहीं ना कहीं बच्चों के लिए हानिकारक सिरप बनाती है। बच्चों को इन सिरप से बहुत परेशानी होगी, बच्चे की किडनी पर असर होगा। और आप देखिए कि टीम यहाँ पहुंच चुकी है ड्रग्स विभाग की, और ये तमाम चीजें हैं जिनको सील कर लिया गया है। आप तस्वीर देखिए कि किस प्रकार से ये तमाम जो ऐसे सिरप हैं जो बच्चों के लिए हानिकारक, कितना बड़ा जखीरा। आप दीपेश अनुमान लगाइए, यानी गिनती में गिनूं तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, यानी 1 पे 12। तो आप हिसाब लगाइए, 1 2 3 4 5 6 7 और लगातार ये 8, यानी कह सकते हैं कि इनकी तादाद करीब 100 के लगभग है, यानी 100 बच्चों के लिए ये जहर है। दीपेश, बहुत बड़ी बात है। विस्तार न्यूज लगातार बता रहा है, लोगों को जागरूक भी कर रहा है कि जो छोटे बच्चे हैं उनको सिरप ना पिलाएं। मगर सिरप की यदि बात करें तो राजधानी भोपाल में ड्रग्स विभाग की जब टीम यहां पहुंचती है और छापा मारती है तो बड़ी संख्या में मिलता है। सर, ये बड़ी संख्या में मिले, करीब 100 होंगे सिरप, और ये घातक है क्योंकि जिस प्रकार से रोड में जो रिपोर्ट आई उसमें खुलासा हुआ है। तो क्या करेंगे, इनकी सैंपलिंग की जाएगी, कितने दिन में रिपोर्ट आएगी? जो ये यहाँ पे दवाई मिली है ये ठीक है कि उसी कंपनी की है, मगर इसका बैच वो नहीं है जो बैच अवमानक हुआ है। मगर एहतियात के तौर पे इस बैच का भी हम लोग नमूना ले रहे हैं और नमूना लेकर के इसकी जांच करवाएंगे। मगर सर, कंपनी सेम है। यदि बात की जाए फॉर्मूले की तो फॉर्मूला आप लोग अभी मैच कर रहे हैं, जांच के बाद कह रहे हैं कि इसका खुलासा होगा। मगर कब सिरप वहाँ की बात करें छिंदवाड़ा की, तो वहाँ भी ऐसी घटना हुई थी। उसके बाद आप लोगों ने छिंदवाड़ा, भोपाल और कई जगहों से सैंपल लिए थे, और 19 जो सैंपल में से 2 ऐसे सिरप थे जो बच्चों के लिए घातक पाए गए थे। तो ये भी हो सकते हैं। अब ये जांच आने के बाद ही अब इसके बारे में अपन कुछ कह पाएंगे, क्योंकि बैच टू बैच जो चीज़ें रहती हैं वो वेरी कर सकती हैं, मगर इसके लिए आज ही इसके लिए जांच के लिए दे दिया जाएगा। बिल्कुल। दवा बाजार की बात करें तो होल सेलर दुकान है, तमाम दुकानें हैं, तो अलग अलग दुकानों पर और दबिश देंगे क्या? और जो भी हमारे पास जो नाम है उन पे भी हम जाकर के इंस्पेक्शन गुजरात की कंपनी से संपर्क आपने किए थे, उनसे पता हुआ था कि भोपाल में या मध्य प्रदेश में कहाँ कहाँ ये सिरप गया है? गुजरात की कंपनी से स्टॉक पूरा मंगवाया गया था, इंदौर के ड्रग्स इंस्पेक्टर के द्वारा, उनके द्वारा हम लोगों को बताया गया। आपस में सभी ड्रग इंस्पेक्टर्स का समन्वय बना हुआ है, जैसे जैसे जानकारी आती जा रही है आपस में शेयर करते हुए उसमें कार्रवाई कर रहे हैं। बिल्कुल। तो दीपेश, आज यानी छुट्टी समझा का जा दिन है, सकता है कि बड़ा एक्शन जो है वो भोपाल में सरकारी देखने को मिल रहा है, और ये बड़ी कार्रवाई लगातार जारी है। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के हमारे साथ चर्चा में जुड़ने के लिए।